कई लोगों को सोते समय खर्राटे लेने की आदत होती है। कभी कभी इन खर्राटों की आवाज इतनी तेज होती है कि अगल बगल के सोने वाले लोग भी परेशान हो जाते हैं। नींद के दौरान हवा के आने जाने का रास्ता यानी सांस की नली के सॉफ्ट टिश्यू आराम की स्थिति में होते हैं और सांस की नली संक्रिय हो जाती है। नींद के दौरान व्यक्ति अपनी नाक और गले के माध्यम से स्वतंत्र रूप से सांस नहीं ले पाता। सोते समय जब हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तब हमारी नाक और गले के सॉफ्ट टिश्यू में कंपन उत्पन्न होने लगता है। इस कंपन की वजह से हमें खर्राटे आते हैं। डॉक्टर द्वारा हमें खर्राटे से बचने के लिए शराब न पीने, एक तरफ को लेटने और वजन कम करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों, यह वीडियो नॉलेज के पर्पज से बनाई गई है। किसी भी स्थिति में अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब